तेरी आंखों में डर क्यों नहीं दिख रहा मुझे? हल्के में ले रदी के है ठाकुर है, डरते ना बेटा, डरा देंगे। ए टू जेड तेरे सारे यार जाते आ। रुक रुक बावली है के, ना तलवार की धार से ना गोलियों की बौछार से बन्ना डरता है तो सिर्फ परवरदिगार से। तेरी आंखों में डर क्यों नहीं दिख रहा मुझे? छोरा ठाकुर के डरते नहीं किसी सारे डर, छोरा ठाकुर के डरते। इस पठान का भी प्रताप से रण के बीच पड़ा पाला, राणा की तलवार ने उसको घोड़े सहित काट डाला। और हमारा खानदानी सिलसिला अजमेर के मशहूर पृथ्वीराज चौहान से मिलता है। मैं शिकारपुर का सबसे बड़ा जमींदार हूँ। राजस्थान में हमारी भी जमीनात हैं। और रुको, एक बात हमारी भी सुनते जाओ काली के पुजारी, छिपकली के बच्चे कभी मगरमच्छ नहीं बन सकते, वो दीवार पर रेंगते रेंगते ही मर जाते हैं। रुको, हम कुत्तों से बात नहीं करते। शेर की दहाड़ तो पहचानते हो ना राणा? ठीक है, बोटियां नोचने वाला गीदड़ गला फाड़ने से शेर नहीं बन जाता। दादा तो इस दुनिया में सिर्फ दो हैं, एक ऊपर वाला और दूसरे हम। ओ छोरी खुल के ले तू मस्ती, छोरा के ले ठाकुर को। ये आपकी आवाज सचमुच ही आपकी बहादुरी की निशानी है या हमारे नाम की दहशत? दहशत? राणा प्रताप सिंह उस सरहद का नाम है जहाँ दहशत भी पहुंचकर दम तोड़ देती है। आतंकवादी कहती है सरकार हमें, तो कहती होगी हमें तो ठाकुर शेर कहवे। तो राज तुम्हारे होठों के पर्दे में बंद रहेगा वरना मिटा दिए जाओगे। हमको मिटा सके ये जमाने में दम नहीं, हमसे जमाना खुद है, जमाने से हम नहीं। अरे बेटा कायदे में रोगे तो फायदे में रोगे, वरना राजपूत है, उद्घाटन करने में टाइम नहीं लगेगा। आवाज नीचे करके बात करिए ठाकुर साहब। तुम्हारी हैसियत के जमींदार हर सुबह हमें सलाम करने हमारी हवेली पर आते रहते हैं। भाई साहब ये रास्ता कहाँ जाता है? कौन बिरादरी हो? ठाकुर। जाओ, ठाकुरों की हवेली पर ही जाता है। ये बच्चों के खेलने की चीज नहीं, हाथ कट जाए तो खून निकल आता है। कि जितना तू है ना बेटे उतना ही रहिए, पहले हमें जान लिए तब कुछ कहिए, ठीक है? रोम रोम। आवाज नीचे करके बात करिए ठाकुर साहब। अगर बिरादरी की इज्जत के साथ किसी ने खिलवाड़ किया तो हम खुद उनका गला घोटेंगे। कौन है? पता ना दिखे ठाकुर हैं, फाड़ के फेंक देंगे। रे बजाइयो रे प्रधान। सोच की न दे तम की और मौत का समान हम त्यार को असले न रख सलो दुनिया उस असले का यार। इन नंगों की बारात में ये वर्दी वाला दूल्हा नहीं जाएगा वागले, इसके भी कपड़े उतार डालो।